गाइस गुड मॉर्निंग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं आज अलवर जाऊंगी, जो भी होता रहेगा मैं आपको दिखाऊंगी। और गाइस मैं चाय पी लेती हूँ, आपको भी पीनी है तो आ जाओ। गाइस देखो हम अलवर जा रहे हैं। मैं डॉक्टर के दिखाने जा रही हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए। तो वहां जाके मिलते हैं। गाइस देखो मेरे हस्बैंड की सप्लीमेंट का स्टोर है, ये देखो गाइस। अभी वो जिम गए हैं और मुझे बैठा के गए हैं। उसके बाद जिम से आएंगे, उसके बाद हम डॉक्टर के जाएंगे। फिर जो भी होगा मैं आपको बताऊंगी कि रिपोर्ट में क्या आया। मंगलसूत्र पहना है आज, देखो गाइस कैसा लग रहा है बताओ। गाइस किसी को रोटी खानी है तो आ जाओ। उनको आने में और आधा घंटा है, तो मैंने सोचा कि मुझे भूख लग रही है तो मैं खा लेती हूँ, इसलिए मैं खा रही हूँ। गाइस ये देखो आलू बैंगन की सब्जी और रोटी। मैं अभी हॉस्पिटल हो आई हूँ और अभी मेरे टेस्ट हुए थे, तो उनकी अभी रिपोर्ट आ रही है। 1 घंटे बाद जाना है। और छोले भटूरे भी लेके आए हैं और हम घर से रोटी भी लाए थे, जो कि मैंने आपको दिखा दी है। और गाइस हम खा लेते हैं, फिर मैं आपसे बात करती हूँ। तो मेरी रिपोर्ट आ गई है और एक तो चेस्ट में इन्फेक्शन है और गाइस अब मैं थक गई हूँ, मेरा दर्द हो रहा है, तो मैं थोड़ी देर आराम कर लेती हूँ। तो मैं आपसे बाद में बात करती हूँ। गुड इवनिंग, शाम हो चुकी है और किसी को चाय के साथ टाइगर बिस्किट खाना है तो आ जाओ। ये देखो ये देखो चाय। गाइस चाय पीनी है तो आ जाओ। गाइस मेरी खांसी से बुरा हाल हो रहा है। अभी कल टेस्ट के लिए मेरी जो खांसी हो रही है गाइस किसी को खाना है तो आ जाओ। ये देखो टमाटर की चटनी और रोटी। गाइस आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो मैं इस व्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय एंड गुड नाइट।